हाय गाइस, मैं हूँ पूजा और आप देख रहे हैं ब्यूटी एंड क्रिएटिविटी। आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ ये वाला हेयर स्टाइल जिसे बोलते हैं वाटरफॉल ब्रेड हेयर स्टाइल। ये बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है, देखने में शायद लग रहा होगा। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं स्टाइल। बट बिफोर वी स्टार्ट, अगर अभी तक आप मेरे चैनल का पार्ट नहीं बने हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, हिट कर दीजिए बेल बटन, जिससे आपको फ्यूचर में आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाया करे। अब ये हेयर स्टाइल बनाने के लिए आपको बहुत ही सिंपली इन मेथड्स को फॉलो करना है। बस हेयर स्टाइल आपका इजीली आप बना पाएंगे। आई होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई हो। सच में आई है तो लाइक कर दीजिए। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ हेयर स्टाइल्स देखना चाहते हैं तो आप दूसरे चैनल, मेरा एक और चैनल है हेयरस्टाइल चैनल, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।